फ्रांस की एक मार्केट में मुसलमान औरत बुर्का पहने सामान खरीदने के पास जब कैशियर के पास पहुंची तो वहां एक अरब खातून बैठी थी। वो मुसलमान औरत को पर्दे में देखकर नफरत से कहने लगी कि यहाँ पर्दे की मुसीबत क्यों लाई, इसे अपने मुल्क की छोड़ आती। मुसलमान बुर्का पहनी औरत ने अपने चेहरे से नकाब उठाया। उसकी शक्ल फ्रांसीसियों से मिलती जुलती थी। कहा कि ये मेरा ही मुल्क है, आप बाहर से आए हो, मैं ईसाई थी और मुसलमान हो गई। तुमने अपना दीन बेच दिया है और हमने आपका दीन खरीद लिया है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो? आज का मुसलमान बहुत ही बदल चुका है, तब्दील हो चुका है।